मेवाड़ अकेला रह गया। ये सुंदर सा कविता मैंने एकलिंग अवतारी हिंदुआ सूरज महाराणा प्रताप की याद में लिखी है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। नमन करो उस शेर को जो देश के लिए हर दर्द सह गया। अकबर भारत तो जीत गया पर मेवाड़ अकेला रह गया। भीलों का था कीका वो, चेतक उसका ढाल था, उदय सिंह का पुत्र था, माँ जयवंता का लाल था। चारों तरफ थे शत्रु उसके, मेवाड़ का बुरा हाल था, पर हर मेवाड़ी को था मालूम कि ये शेर बनने वाला मुगलों का काल था। सारे रजवाड़े झुक गए पर सबको इसका मलाल था, बस एक अकेला स्वाभिमान का अलक लिए खड़ा मेवाड़ का लाल था। अकबर की थी कद छोटी, युद्ध सामने सेना लड़ता था, हकीकत तो हकीकत वो सपने में भी 7.5 फीट वाले राणा से डरता था। माँ भवानी का आशीर्वाद और महाकाल के भाले थे, काँप उठी थी हल्दी घाटी जब लाखों से हजार शेर ललकारे थे। जब उतरा युद्ध में भारत का शेर, लिए 80 किलो का भाला था, एक बार में ही कईयों को उसने घोड़े सहित काट डाला था। अब थी बारी मान सिंह की जिसने उसे ललकारा था, पर छिप गया जाकर हाथी के हौज में जब राणा ने महावत उसका मारा था। उस घायल घोड़े की क्या बात करूं, वो चेतक भोला भाला था, अपने घायल राणा के प्राण के खातिर कूदा 26 फीट का नाला था। उस झाला मान सिंह को भी नमन करो जिसकी अनोखी शान थी, राणा का मुकुट पहनकर जिसने खुद की रण में जान दी। नहीं रुकी मेवाड़ी सेना जब तक सारा लहू शरीर सेना बह गया, भाग गए सारे मुगल और अकबर हाथ मसलता रह गया। नमन करो उस शेर को जो देश के लिए हर दर्द सह गया। अकबर भारत तो जीत गया पर मेवाड़ अकेला रह गया। धन्यवाद।